Hello everyone. Today we have a person, not a patient. He is an athlete. अच्छा प्लेयर है, क्रिकेट खेलता है. आज हमारे पास आए हैं और ये आए हैं कैरोप्रैक्टिस ट्रीटमेंट के लिए फॉर रिलैक्सेशन. इनको कोई भी पेन नहीं है. फॉर रिलैक्सेशन पर्पस के लिए कैरोप्रैक्टिस ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं. कोई पेन है आपको कुंदन जी? कुछ भी नहीं. चलिए स्टार्ट करते हैं, फिर बाद में फिर देखते हैं कैसे इनका रिव्यू रहता है. ठीक है, ढीला रखेंगे. सर्वाइकल ट्रैक्शन है, डिस्ट्रक्शन, पीछे की तरफ थोड़ा खींचेंगे और नहीं, सांस लेना है, सांस छोड़ना है, रिलैक्स. ठीक है, सांस लेना है, स्ट्रेट रखना है, सांस लेना है, सांस छोड़ो, रिलैक्स. सांस लेना है, ब्रीथ आउट. सांस लेना है, सांस छोड़ो. परफेक्ट है ना. रिलैक्स. सांस लेना है, सांस छोड़ो. रिलैक्स. लूज. सांस लेना है, सांस छोड़ो. नाइस. सांस लेना है, वेरी नाइस. सांस छोड़ो. सेम पकड़ के रखो. सांस लेना है, सांस छोड़ो. पकड़ के रख. ठीक है, अब सांस लेना है, सांस छोड़ो. वेरी नाइस. वन मोर. सांस लेना, रिलैक्स. ठीक है, चलो रिलैक्स, ऐसे ही रहना. हाथ रखेंगे और आगे की तरफ थोड़ा ये बस. पीछे पुश करना है शोल्डर को. वन मोर टाइम. एक और. फिर से पुश पीछे की तरफ. फिर से शेप देना है. हो गया, क्लियर. वन मोर. रिलैक्स. ये ठीक था. चलो ढीला रखना है जरा. ढीला रखना. स्टैंड अप. और लास्ट में ऐसे ही खड़ा रहना है. उसके बाद ये ऐसे ही रहोगे, पैर वहीं खड़ा रहेगा. लूज रखेंगे बॉडी को, अपने पीछे हम आपको लेंगे. ठीक है, रिलैक्स. चल के देखो, थोड़ा वॉक करना है. ठीक है, बॉडी रिलैक्स है पहले से बेटर जब आए थे अभी तक में. बढ़िया. रिव्यू दे दो थोड़ा. बढ़िया है. जब मैं आया था यहाँ मेरा बॉडी बहुत स्टिफ था, अभी बहुत रिलैक्स लग रहा है.